भाई सब लोग इन लोगों ने 1500 रुपये का टायर डाला है इसके में, और सब लोग 1 साल की वारंटी देते हैं, इन्होंने 2 साल की वारंटी दी है। कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए दोस्त का। इतने दिन से ट्यूब वाला टायर चला रहा था, आज विदाउट ट्यूब वाला टायर डल रहा है इसमें। ये इनकी दुकान है सेक्टर 11 CNG पंप के सामने। कोई ज्ञान लेना हो सब ज्ञान दे देंगे। सारी बहनों अपने भाइयों से मिल लो। दोस्तों अगर किसी को टायर डलवाना हो यहाँ पे आए, आपको अच्छा ऑफर मिलेगा।